हेलो गाइज वेलकम टू ए न्यू शॉर्ट्स मार्केट बिल्डिंग रे बुलू बुलू देखिली मु नहीं सम फूड प्लाजा कहीकिना गोटे दुकान अच्छी तो सेठी आपण ना वेराइटी टाइप रो इवनिंग स्नैक्स पाइबे जमतीका देखो ये वेज कटलेट कॉर्न कटलेट मशरूम कटलेट आउ तांकर पनीर पॉकेट आउ आलूचप सिंगड़ा परा एगुड़ा तो नॉर्मल जिनस मिल जाए किंतु आपण तांकर सेठी ट्राई करें पनीर कटलेट तार चटनी सहित बहुत ही टेस्टी थिला। थैंक्स फॉर वाचिंग।